हेलो। आज हम लोग बनाने वाले हैं स्क्विशी। तो उसके लिए हमें एक वाइट शीट चाहिए एंड एक पेंसिल एंड आज हम लोग बनाएंगे एक बो का स्क्विशी। तो उसके लिए मैंने एक ड्राइंग बना के रखी हुई है, आपको इसे भी कुछ भी बना। अगर ये आपको विजिबल है, दिस इज़ माई बो। तो अब इसे हम लोग कलर कर लेंगे। कलर कर रहे तब तक आप लोग कमेंट में बताओ कि अब मैं नेक्स्ट वीडियो में क्या बनाऊँ। ये मेरा कलर हो गया है एंड अब हमें क्या करना है, इसे कट कर लेना। इसे थोड़ा बहुत साइड में थोड़ी बहुत जगह छोड़ के कट करना है एंड ऊपर से हमें उसके पीछे का भी कट करना है। ऐसा रखना है। मैंने ये पेंसिल से आउटलाइन कर दी है, वहाँ पर हमें जैसे अभी काट लिया है एंड ऐसा ही हमें ना पीछे के लिए हमें एक बड़ा मतलब ऐसा सेम। अब हमें क्या करना, मतलब ये पेपर है, इसके ऊपर ऐसा करना है एंड इसे ट्रेस करके बस इसका आउटलाइन काट देना है। मैं अभी कट करके आपको बताती हूँ उसके बाद क्या करना है। समथिंग ऐसा ट्रेस कर लिया है मैंने एंड इसे अब काट लेना है। मैंने ये इसे काट लिया है। अब हमें क्या करना है, ये आगे वाले को टेप से मतलब सील कर देना ताकि वो वाटर प्रूफ हो। सील कर दिया है एंड अब हम लोगों को इसे साइड से मतलब जो एक्स्ट्रा टेप है उसे काट लेना है। मैंने इसको पूरा सील कर दिया। अब ऐसे ही सेम हम लोग इसके पीछे वाले पार्ट के भी साथ कर लेंगे। इसे कर लिया है एंड अब हमें बस इसे मतलब साइड से कट कर लेना है। ऐसे में समथिंग सील कर लिया, कट कर लिया इसका एक्स्ट्रा एंड अब हमें क्या करना है, अब ये स्टेप है ना एकदम ध्यान से देखना पड़ेगा। उसके हमें चाहिए टेप, जिससे अभी हमने कवर किया है वो टेप हमें चाहिए। क्या करना है, ये जो आगे वाला पार्ट है ना हमारे बो का, उसे लेना है एंड उसके आगे हमें ऐसे मतलब छोटे छोटे पीसेस ऐसे लगा देने हैं, मतलब पूरे में ऐसा कवर कर देना। मैं करके आपको दिखाती हूँ बाद में। कर लिया है पूरा टेप से सील, लेकिन अभी मैंने थोड़ी सी जगह ऊपर से खोल ही रखी है ताकि हम लोग इसके अंदर कॉटन डाल सके, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। ये रहा, ले लिया है। आप मतलब कोई सा भी कॉटन यूज़ कर सकते हो, जैसे आपके घर पर जो हो वो यूज़ कर सकते हो, या तो फिर ये मतलब नॉर्मल कॉटन नहीं है, ये पिलोस के कॉटन है। ये सब ये कॉटन अगर आपके पास नहीं हो तो आप बाहर से खरीदना पड़ेगा आपको। रेडी हो गए हैं। मैंने इसकी तरह सेम माय मेलेडी का बनाया है एक कैरेक्टर। इट्स लुकिंग टू गुड। आज के लिए बस इतना ही। बाय बाय क्यूटीज।